Vikas Kumar. Welcome to Marine Tutor Marine Engineering Lectures. So, after completing basics definitions of electricals, now we are heading towards basics concepts of transformer. Means, we can say we are heading towards electrical machines. So, generally, electrical machines are classified into two types. First one is rotating machine. And second one is static machine, or we can say electrostatic machine. So rotating machine again classified into two types, that is motor generator, or we can say alternator. And static, or we can say electrostatic type of machine, is classified as a transformer. So हम लोगों ने electrical machines start किया, and electrical machines में first concept जो हमारी होगी electrostatic machines पे बात करेंगे, and our topic is transformer. And our today's lecture is basics of transformer. Okay, basics of transformer पे बात करेंगे. Okay, बिल्कुल basics. क्योंकि हमारी transformer की lecture series आ रही है. Okay, इसके बाद मैं आपको पूरी working principle बताऊंगा transformer की. Okay, calculations बताऊंगा. And next to next lectures हमारी different types of transformer पे discuss करेंगे. Okay, next to next हमारी ideal transformer, conditions of paralleling of transformer, इन सारी चीजों पे बात करेंगे, okay? And सारी चीजों को हम onboard application से relate करेंगे. So our today's lecture is all about basics of transformer. So first of all, yes, this lecture is very very important for GME aspirants, trainee marine engineering students, and for ETO. Okay, ये lectures ETO के लिए, trainee marine engineers and GME के लिए बहुत important है. ओके okay, क्योंकि अगर आप ईटीओ की प्रिपरेशंस कर रहे हो तो ईटीओ में ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ट्रेनिंग मरीन इंजीनियरिंग में भी पूछे जा रहे हैं, एंड जीएमए में भी इलेक्ट्रिकल मशीन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, इफ इंटरव्यूअर आस्क यू डिफाइन ट्रांसफार्मर और व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय ट्रांसफार्मर, डेफिनेशन से हम सब चीज सीखते हैं. हमें सारी चीजें बेसिक्स चाहिए. ओके okay, डेफिनेशन से सारी चीजें को रिलेट करेंगे जो आधा घंटा की लेक्चर्स होगी. ओके 20 मिनट से जो लेक्चर्स होगी. So first of all, what is transformer? Okay, so transformer is an electrostatic device. First one, transformer is an electrostatic device in which transfer of electrical energy, that is voltage or current, takes place from one circuit to another circuit without changing the frequency by mutual induction principle, which itself work under the principle of electromagnetic inductions. ये मेरी definitions थी. Don't worry. अगर आप नहीं जानते हो, मैं zero consider करके चल रहा हूं. अगर आपने definitions नहीं भी समझा तो उसी क्लास में आयो, आज मैं basics पे ही बात करूंगा. So first of all, मैंने अपनी definitions में क्या बोला, transformer is a electrostatic machine. Electrostatic name itself, it is an electrical device. Static means static, stationary, means there is no rotating part inside the transformer, that's it. Okay, transformer में हमारी कोई rotating part नहीं होती है, but in case of rotating machine such as motor and generator, there is rotating part. Motor में आप लोगों ने देखा होगा rotor होती है, that is what called rotating part, but in transformer there is no such rotating part, only stationary part हमारी होती है transformer. Okay, now meaning समझ में आ गई. ट्रांसफॉर्मर इज अ इलेक्ट्रोस्टैटिक डिवाइस, इतनी क्लियर है. नाउ सेकेंड थिंग, विच कन्वर्ट इलेक्ट्रिकल एनर्जी फ्रॉम वन सर्किट टू अनदर सर्किट, इलेक्ट्रिकल एनर्जी इन टर्म्स ऑफ वोल्टेज एंड करंट, उस पर हम आएंगे. बट इतनी आपको पता होनी चाहिए ट्रांसफर क्या करता है, एक इलेक्ट्रिकल एनर्जी ट्रांसफर करिए फ्रॉम वन सर्किट टू अनदर सर्किट. ओके नाउ अगेन बेसिक, विदाउट चेंजिंग दी फ्रीक्वेंसी. ओके अब यहां पर भी हम आएंगे. ओके क्योंकि मैं सीक्वेंस वाइज ले जाऊंगा आपको, इस टर्मिनोलॉजी पे भी हम आएंगे. नेक्स्ट मैंने क्या बोला था, अंडर द प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस, ये नेक्स्ट लेक्चर्स पे डिस्कस करेंगे, म्यूचुअल इंडक्टेंस एंड होल वर्किंग प्रिंसिपल विथ इक्वेशंस एंड मैथमेटिकल प्रूफ के साथ. ओके एंड होल प्रोसेस विच इज एक्सप्लेन्ड बाय प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन. ओके सो जो आप लोगों ने आंसर दिया है, ये ऑल एक्सेप्टेड सर्वेयर एंड इंटरव्यूअर आंसर होगी. तो मैं भी आपको सर्वेयर यहां पूछ सकते हैं, जो हमारी इनपुट होती है ट्रांसफर में वो क्या होती है.
व्हाट इज इनपुट, इज इट एसी और इज इट डीसी। हमारी जो ट्रांसफार्मर में इनपुट होती है, सपोज ये हमारी ट्रांसफार्मर है, सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। ओके, आज मैं एकदम से आपको बेसिक्स बताऊंगा। ये जो मैं बता रहा हूं ये हमारी क्या है, सॉफ्ट आयरन, लेमिनेटेड सॉफ्ट आयरन है हमारी। ओके, एंड ये जो हमारी है ये हमारी प्राइमरी कोइल है। ये आप जो देख रहे हो ना, ये हमारी प्राइमरी कोइल है, ये हमारी प्राइमरी कोइल है और ये हमारी सप्लाई है। ओके, और इससे मैं कहूंगा प्राइमरी सर्किट। ओके, नाउ अब आप ये देख रहे हो, ये हमारी है सेकेंडरी सर्किट। ओके, नाउ ये हमारी ट्रांसफार्मर है। सारे कंस्ट्रक्शनल डिटेल वर्किंग प्रिंसिपल्स पढ़ाएंगे, मैंने स्टार्टिंग से बेसिस पे बात करूंगा। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल टेल मी, एक्चुअली ट्रांसफार्मर इज मेड अप ऑफ थ्री इंपॉर्टेंट पार्ट। फर्स्ट वन इज हियर, यू कैन सी द प्राइमरी, एंड सेकेंड वन इज सेकेंडरी, मींस दिस वन इज कॉल्ड प्राइमरी और वी कैन से प्राइमरी सर्किट, दिस इज नंबर ऑफ टर्न्स, दिस इज वन कॉल्ड सेकेंडरी सर्किट, दिस इज अगेन नंबर ऑफ टर्न्स एंड दिस वन। ओके, ये हमारी सॉफ्ट आयरन लेमिनेटेड है। ओके, नाउ मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। सपोज ये बुक है, ओके, कंसीडर इट इज आयरन, ये हमारी आयरन है और ये हमारी इसकी थिकनेस है। अब देख लो इसकी हमारी ये थिकनेस है, ये हमारी सॉलिड है बट लेमिनेटेड। मैंने यहां पर क्या बोला है, सॉफ्ट आयरन लेमिनेटेड होती है। अगर मैं इसे क्या करूं, पार्ट्स में डिवाइड कर दूं, ओके, इसे मैं कट कर दूं पार्ट्स में। अब आप देख रहे हो ये पार्ट्स, ओके, ये हमारी पार्ट्स, तो ये हमारी लेमिनेटेड होगी। ये सॉलिड अगर हमारी है तो ये हमारी आयरन है, बट इसे मैं क्या करता हूं, कट करता हूं पार्ट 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 पार्ट, ओके, तो ये हमारी क्या हो जाती है, ये पूरी क्या है, लेमिनेटेड है। ओके, नाउ तो ये दिस इज ऑल अबाउट सॉफ्ट आयरन और लेमिनेटेड। अब हम बात करेंगे हमारे इनपुट जो होती है ट्रांसफार्मर की, जो इनपुट होती है वो हमारी क्या होती है, आइदर इट इज एसी और डीसी। नाउ अगेन कम टू माय डेफिनेशंस, व्हाट इज माय डेफिनेशन, ट्रांसफार्मर इज अ इलेक्ट्रोस्टैटिक डिवाइस, क्लियर हो गई इतनी, विच कन्वर्ट्स द इलेक्ट्रिकल एनर्जी दैट इज वोल्टेज और करंट फ्रॉम वन इलेक्ट्रिकल सर्किट टू अनदर इलेक्ट्रिकल सर्किट विदाउट चेंजिंग द फ्रीक्वेंसी। मींस व्हाट, अगर मैं आपको बोलूं हमारी इनपुट, क्योंकि देखो इंटरव्यूअर ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं, अगर आप उन्हें बोलोगे विदाउट चेंजिंग द फ्रीक्वेंसी तो इंटरव्यूअर आपको पूछेंगे जो हमारे ट्रांसफार्मर की हमारी इनपुट ईएमएफ होती है वो हमारी एसी होती है या डीसी होती है। ओके, तो ये हम कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल एसी करंट की अगर हम बात करें, ओके, तो ये हमारी एसी करंट है। ओके, अगर मैं इसे टी ले, दैट इज ओमेगा पर सेकंड, टाइम मैं इसे अगर लेता हूं, ओके, ये हमारी टाइम है एंड ये हमारी ईएमएफ है। क्यों मैं ईएमएफ ले रहा हूं, क्योंकि मैंने डेफिनेशंस में ही बोला है ट्रांसफार्मर इज इलेक्ट्रोस्टैटिक डिवाइस विच कन्वर्ट्स इलेक्ट्रिकल एनर्जी। व्हाट काइंड ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी, वोल्टेज और करंट, नो, तो ये मैंने ईएमएफ लिया, ये हमारी वोल्टेज, ये क्या कर रही है, वोल्टेज ट्रांसफर कर रही है। ओके, वोल्टेज इस, ये हमारी इलेक्ट्रिकल सर्किट वन है एंड ये हमारी इलेक्ट्रिकल सर्किट टू है जो हमारी सेकेंडरी सर्किट है। ओके, तो हमारे यहां वोल्टेज ट्रांसफर हो रही है, व्हाट इट, सो नाउ तो ये हमारी, सपोज मैं एक केस लेता हूं एसी, क्योंकि आपको इंटरव्यूअर ने पूछा है। अब हमारी ट्रांसफार्मर जो में हमारी इनपुट है, व्हाट एक्चुअली इज इट, इज इट एसी और इज इट डीसी। ओके, सपोज ये हमारी ईएमएफ है, ये हमारी टाइम है एंड ये हमारी एसी, अगर हमारी वोल्टेज होगी तो आप देख सकते हो इसकी वेवफॉर्म हमारी ऐसे होगी, मींस एट दिस पॉइंट, ओके, एट दिस पॉइंट वी कैन से पीक पॉजिटिव पीक ईएमएफ वैल्यू, ओके, एट दिस पॉइंट नेगेटिव पीक ईएमएफ वैल्यू, ओके, एंड डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे हमें डिफरेंट डिफरेंट ईएमएफ वैल्यू मिलेगी, व्हाट इट मींस, ये हमारी क्या साइनसोइडल वेव है। ओके, ये हमारी थ्री जीरो अचीव कर रही है, दिस इज अगेन जीरो, दिस इज पाई एंड दिस इज टू पाई, व्हाट इट, इतनी क्लियर है आपको, ये हमारी थ्री जीरो है, मींस एक्चुअली फ्रीक्वेंसी रिफर्स टू व्हाट, नंबर ऑफ साइकल्स पर सेकेंड। अगर मैं बोलूं इंडिया की फ्रीक्वेंसी कितनी है, 50 हर्ट्ज, मींस ऐसे साइकल्स जो है 50 साइकल्स पर सेकेंड ट्रेवल कर रहे हैं, इन वन सेकेंड ऐसे साइकल्स जो है 50 साइकल्स ट्रेवल कर रहे हैं, दिस इज व्हाट कॉल्ड द डेफिनेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी, दैट इज साइकल्स पर सेकेंड, ऐसे ऐसे साइकल्स 50 टाइम्स वन सेकेंड में ट्रेवल कर रहे हैं, क्लियर है, तो ये हमारी क्या है, एसी है, मींस व्हाट, यहां पर हमारी फ्रीक्वेंसी एग्जिस्ट कर रही है, हमारी एसी में हमारी फ्रीक्वेंसी होती है,
ओके, ये अपनी डायरेक्शन चेंज कर रही है, पॉजिटिव देन नेगेटिव, पॉजिटिव जीरो नेगेटिव अगेन जीरो, ओके इतने क्लियर है ना। अब हम बात करते हैं डीसी की, क्योंकि देखो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस इंटरव्यू में पूछेंगे आपको। ओके अगेन ये हमारी टाइम है एंड ये हमारी ईएमएफ है। अगर मैं ईएमएफ वर्सेस टाइम की डायग्राम अगर मैं डीसी वोल्टेज लेकर अगर बनाता हूं तो मुझे कुछ ऐसे मिलेगी, दैट इज स्टेडी स्टेट फ्लो, ये हमारी स्टेडी फ्लो होती है। यहां कुछ साइकिल है, साइकिल साइकिल, यहां कोई साइकिल से कोई साइकिल हमारी एग्जिस्ट कर रही है, इज देयर एनी साइकिल? नो नो, बट यहां पर यस साइकिल है। एंड मैंने डेफिनेशन में क्या बोला है, ट्रांसफॉर्मर इज अ इलेक्ट्रोस्टैटिक डिवाइस इन विच इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज कन्वर्टेड फ्रॉम वन सर्किट और इलेक्ट्रिकल सर्किट टू अनदर विदाउट चेंजिंग द फ्रीक्वेंसी, मीन्स इनपुट में हमारी कुछ फ्रीक्वेंसी है वो चेंज नहीं होनी चाहिए। अगर मैंने यहां पर सप्लाई किया हूं, ओके यहां पर अगर हमारी सप्लाई हुई है, वोल्टेज अगर हमारी है, तो यहां पर हमारी फ्रीक्वेंसी F1 है, तो हमारे यहां पर भी फ्रीक्वेंसी F1 होनी चाहिए, F2 हमारी फ्रीक्वेंसी नहीं होनी चाहिए। अगर यहां 10 हर्ज है तो यहां पर भी हमारी 10 हर्ज भी होनी चाहिए, दैट इज द मींस मीनिंग ऑफ विदाउट चेंजिंग द फ्रीक्वेंसी। ओके तो मैंने डेफिनेशंस में ही बोला है हमारी जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, दैट इज वोल्टेज एंड करंट, उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होनी चाहिए। मीन्स व्हाट, कुछ इनपुट में फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए इसकी मतलब है, एंड आउटपुट में फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए, बट हमारी डीसी में तो हमारी फ्रीक्वेंसी है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करती, तो चेंज की तो बात ही हम नहीं करेंगे। ओके तो हम लोग डीसी जो होती है हम अप्लाई नहीं करते हैं। कभी कभी इंटरव्यू में आपको पूछते हैं, क्योंकि ठीक है ट्रांसफॉर्मर में इनपुट क्या होती है, डीसी होती है या एसी वोल्टेज होती है, डीसी वोल्टेज होती है, आप कंफ्यूज हो जाते हो। एंड आउटपुट क्या होती है, तो इनपुट क्या होती है, एसी वोल्टेज, गॉट इट क्लियर? नाउ आउटपुट क्या होती है, डीसी होती है एसी होती है? अगेन डेफिनेशन से बोला गया विदाउट चेंजिंग द फ्रीक्वेंसी, मीन्स हमारी आउटपुट में भी कुछ फ्रीक्वेंसी एग्जिस्ट कर रही है ना, तो एसी ही होगी। तो याद रखना इनपुट पे भी हमारी एसी होती है एंड आउटपुट पे भी हमारी एसी होती है। दिस इज व्हाट फॉर द बेसिक्स डेफिनेशन ऑफ ट्रांसफॉर्मर। नाउ कम टू सेकेंड थिंग, दैट इज टाइप ऑफ ट्रांसफॉर्मर। ओके उससे भी पहले मैं आपको बताऊंगा जो हमारी ट्रांसफॉर्मर है किस पे वर्क करती है, प्रिंसिपल पे, दैट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शंस, क्योंकि डेफिनेशंस के लास्ट में बोला था दिस होल प्रिंसिपल, ओके और दिस होल प्रोसेस इज वर्क अंडर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शंस। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शंस की लेक्चर्स मेरी बेसिक्स इलेक्ट्रिकल सीरीज पे है, वो आप देख लो, पूरी अच्छी आइडिया आ जाएगी, बट फिर भी मैं आपको 5 मिनट ब्रीफ करता हूं। ओके सपोज दिस इज आवर होलो सिलेंडर, दिस इज आवर होलो सिलेंडर, एंड यहां पर मैंने क्या किया है, कंडक्टर्स माउंट किया है, ये हमारी कंडक्टर है, मीन्स 1 conductor 2 3 4 5, दिस इज व्हाट कॉल्ड द सेट ऑफ कंडक्टर। नो ये हमारी होलो सिलेंडर है, मीन्स ये हमारी होलो सिलेंडर है, तो दिस सपोज ये हमारी क्या है, ये होलो सिलेंडर है, ओके एंड ये हमारी मैग्नेट है। ओके तो आप देख सकते हो ये हमारी मैग्नेट है, ये हमारी मैग्नेट है, दैट इज नॉर्थ एंड साउथ, एंड ये हमारी कुछ क्या होगी, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होगी, होगी ना यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, स्टैटिक। ओके ये हमारी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, ओके इसकी डायरेक्शन होती है नॉर्थ टू साउथ, सारी चीजें मैंने बता दिया। ओके नाउ अभी अगर मैं बोलूं, अगर ये मैं होलो कंडक्टर है एंड ये हमारी बार मैग्नेट है, ओके तो इजीली इसके अंदर जा सकती है, बाहर जा सकती है, अंदर बाहर जा सकती है, सेम चीज। ओके नाउ अब यहां पर हमारी क्या हो रही है, दिस इज व्हाट कॉल्ड होलो कंडक्टर विच इज बॉन्डेड विद कंडक्टर विच इज कॉल्ड सेट ऑफ कंडक्टर एंड दिस इज व्हाट कॉल्ड बार मैग्नेट, ये हमारी बार मैग्नेट है। ओके नाउ कम टू आवर फैराडे फर्स्ट लॉ, व्हाट इज फैराडे फर्स्ट लॉ, इफ देयर इज रिलेटिव मोशन बिटवीन सेट ऑफ कंडक्टर एंड यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, ओके देन ईएमएफ इज इंड्यूस्ड। ओके अगर हमारी देयर इज रिलेटिव मोशन बिटवीन दिस सेट ऑफ कंडक्टर और दिस होल सिस्टम सिस्टम वन एंड द यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड हमारी बार मैग्नेट में क्या होती है, स्टैटिक नेचर की जब होती है, मींस यहां पर ये हम इसे मूव नहीं कर रहे, तो यहां पर क्या होगी, स्टैटिक मैग्नेट जनरेट होगी विच इज कॉल्ड यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। इफ देयर इज एनी रिलेटिव मोशंस बिटवीन दिस सेट ऑफ कंडक्टर एंड यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड देन ईएमएफ इज इंड्यूस्ड इन द
कंडक्टर, तभी हमारी ईएमएफ इंड्यूस्ड होगी। इस केस में ईएमएफ इंड्यूस्ड होगी? नो। व्हाई नो? बिकॉज यहां पर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड तो है एंड ये सेट ऑफ कंडक्टर भी है, बट देयर इज नो रिलेटिव मोशंस बिटवीन देम। यहां पर कोई रिलेटिव मोशंस नहीं है, तो यहां पर हमारी ईएमएफ इंड्यूस्ड नहीं होगी। बट नाउ अगर हम लोग, अगर मैं बोलूं आपको, अगर मैं इस मैग्नेट को टू एंड फ्रो मूव करता हूं, ओके, इफ मैग्नेट reaches towards this set of conductor, then हमारी magnetic जो flux होगी, जहां पर हमारी magnetic flux है, वो हमारी conductor को cut करेगी, okay? अगर मैं इसे totally इस hollow conductors के अंदर डाल दूं, inside डाल दूं, तो मेरी जितनी magnetic field है, ये मेरी magnetic field है, वो सारी magnetic field हमारी set of conductors को cut करेगी, तब हमारी EMF induced होगी। मेन समय या तो हमारी set of conductor move होनी चाहिए या हमारी बाहर magnet move होनी चाहिए, तब हमारी EMF प्रोड्यूस होगी। नाउ फैराडे सेकंड लॉ, फैराडे सेकंड लॉ टेल्स अबाउट द दैट इज अमाउंट ऑफ ईएमएफ, अमाउंट ऑफ ईएमएफ इज प्रोड्यूस्ड व्हिच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मैग्नेटिक फील्ड व्हिच इज लिंक्ड विद द कंडक्टर। जितनी हमारी मैग्नेटिक फील्ड कंडक्टर्स से लिंक होगी, उतनी ज्यादा हमारी ईएमएफ प्रोड्यूस होगी। दैट्स व्हाई ईएमएफ इज इक्वल टू माइनस डीफाई बाय डीटी। ओके, अगर नंबर ऑफ टर्न्स है तो माइनस एन इनटू डीफाई बाय डीटी, एंड वाई माइनस बिकॉज़ ऑफ लेंज लॉ। सारी चीजें मैं समझा दिया, तो मेरी ट्रांसफार्मर पे ये बेसिक्स प्रिंसिपल काम आने वाले, इसलिए मैंने आपको समझा दिया। क्लियर है इतने? नाउ नाउ टाइप्स ऑफ ट्रांसफार्मर, अब हम बात करेंगे व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रांसफार्मर। ओके, आप मुझे कमेंट करो। ओके, यहां पर मैं जो ट्रांसफार्मर बनाया, ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर है या स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, कमेंट बिलो। ओके, मैं अभी बताता हूं टाइप्स ऑफ ट्रांसफार्मर। So there are two types of transformer, step up transformer and step down transformer. एक हमारी होती step up transformer, second हमारी होती step down transformer. So what is step up transformer and what is step down transformer? सारी working principle पे आऊंगा, ये कैसे हमारी voltage electrical energy transfer हो रही है, mutual inductance मैं next lectures में समझाने वाला, आज मैं आपको basics बता दिया। जो मैंने डेफिनेशंस बोला इतनी आपको क्लियर होनी चाहिए। मेरी डेफिनेशंस क्या थी? ट्रांसफार्मर इज ए इलेक्ट्रोस्टैटिक डिवाइस, इलेक्ट्रोस्टैटिक की मीनिंग मैंने आपको वीडियो के इनिशियल में समझा दी थी। उसके बाद मैंने क्या बोला, विच कन्वर्ट्स इलेक्ट्रिकल एनर्जी दैट इज वोल्टेज एंड करेंट, दैट इज वोल्टेज एंड करेंट फ्रॉम वन सर्किट टू अनदर सर्किट, ओके, विदाउट चेंजिंग द फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी हमारी कॉन्स्टेंट होनी चाहिए। अगर यहां पर हमारी 10 हर्ट्ज है, तो यहां पर भी हमारी 10 हर्ट्ज होगी। Got it? इतने क्लियर है? विदाउट चेंजिंग द फ्रीक्वेंसी अंडर द प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस, एंड म्यूचुअल इंडक्टेंस इटसेल्फ वर्क अंडर द प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शंस। अब हमारी यहां पर रिमेनिंग हो गई इसकी पूरी वर्किंग प्रिंसिपल, नेक्स्ट लेक्चर में हम उस पर बात करेंगे। एंड आपको जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं, हमारी टू टाइप्स की ट्रांसफार्मर होती है, वन इज स्टेप अप ट्रांसफार्मर एंड सेकंड वन इज स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। स्टेप अप ट्रांसफार्मर मीन्स हमारी वन, यहां पर जो हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी है उसे हम बूस्ट कर रहे हैं, मीन्स वोल्टेज जो है उसे हम इंक्रीज कर रहे हैं। अगर मैं बोलूं, सपोज यहां पर हमारी वोल्टेज है, यहां पर हमारी V1 है एट इनपुट, दैट इज प्राइमरी सर्किट, अब यहां पर हमारी V2 है, ओके, सो इन स्टेप अप ट्रांसफार्मर हमारी क्या होगी, V2 मस्ट बी ग्रेटर देन V1, मीन्स हमारी, हमें वोल्टेज इंक्रीज करनी है तो हम स्टेप अप ट्रांसफार्मर यूज करेंगे। हमें सपोज हमें वोल्टेज इंक्रीज करनी है तो हमें स्टेप अप ट्रांसफार्मर यूज करनी होगी। ओके, नाउ स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, सपोज अगर हमारी वोल्टेज डिक्रीज करनी है, ओके, जो हमारी मोस्ट ऑनबोर्ड शिप्स में सबसे ज्यादा हमारी स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज होती है, एंड कहीं भी ज्यादातर हमारी स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज होती है। ओके, अगर हमें वोल्टेज डिक्रीज करनी है तो हमें क्या करनी होगी, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज करेंगे। ओके, सो वोल्टेज इंक्रीज यूज स्टेप अप ट्रांसफार्मर, आउटपुट वोल्टेज डिक्रीज यूज स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। इतने क्लियर है? नाउ दैट वोल्टेज डिपेंड्स अपन नंबर ऑफ टर्न्स। अब आप मुझे बताओ ये हमारी कौन सी ट्रांसफार्मर है, इज इट स्टेप अप ट्रांसफार्मर और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर? दिस वन इज स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। व्हाई इट इज स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर? बिकॉज आप यहां पर इनपुट में आप देखो नंबर ऑफ टर्न्स, ओके, नंबर ऑफ टर्न्स एंड नंबर ऑफ टर्न्स, ऑब्वियसली ये आपको सर्किट में दिखाई हो रहा है,
ओके, नंबर ऑफ टर्न्स हमारी प्राइमरी सर्किट की ज्यादा है एज कंपेयर टू नंबर ऑफ टर्न्स इन सेकेंडरी, तो नंबर ऑफ टर्न्स यहाँ पर क्या है, मोर है, यहाँ पर नंबर ऑफ टर्न्स सेकेंडरी में क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स लेस है, तो हमारी क्या होगी, वोल्टेज स्टेप डाउन होगी, ओके, यहाँ पर हमारी वोल्टेज स्टेप डाउन होगी, बट मैं इसे अगर स्टेप अप ट्रांसफार्मर बनाऊ, ओके, तो यहाँ पर क्या होगी, यहाँ पर हमारी नंबर ऑफ टर्न्स प्राइमरी सर्किट में हमें लेस रखनी होगी एंड हमारी सेकेंडरी सर्किट में हमारी नंबर ऑफ टर्न्स मोर रखनी होगी, क्यों, क्योंकि वोल्टेज जो होती है वो डायरेक्टली डिपेंड्स हमारी नंबर ऑफ टर्न्स पे करती है, वोल्टेज डायरेक्टली डिपेंड्स ऑन नंबर ऑफ टर्न्स, ओके, वो चाहे प्राइमरी में हो या सेकेंडरी सर्किट्स में हो, इतनी आपको क्लियर है, ओके, तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर के लिए हमें सेकेंडरी में याद रखना, फॉर स्टेप अप ट्रांसफार्मर सेकेंडरी में हमारी नंबर ऑफ टर्न्स मोर होनी चाहिए एज कंपेयर टू प्राइमरी, फॉर स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर सेकेंडरी में हमारी नंबर ऑफ टर्न्स लेस होनी चाहिए एज कंपेयर टू मींस नंबर ऑफ टर्म्स इन प्राइमरी, क्लियर है इतनी। नाउ अगर मैं सिप पर बात करूं तो आप लोगों ने इलेक्ट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशंस देखा होगा, जो भी हमारी हाई वोल्टेज जनरेट होती है, या सपोज हमारी 440 वोल्ट है, 440 वोल्ट को हम लोग क्या करते हैं, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के हेल्प से उस वोल्टेज इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हम क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं विदाउट चेंजिंग द फ्रीक्वेंसी, याद रखना विदाउट चेंजिंग द फ्रीक्वेंसी उस वोल्टेज को हम क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं टू 440 टू 110 वोल्ट, ओके, एंड वो 110 वोल्ट हमारी नेविगेशनल लाइट्स में हमारी यूज होती है, ओके, इतनी आपको क्लियर है। नाउ कम टू स्टेप अप ट्रांसफार्मर, स्टेप अप ट्रांसफार्मर आपकी बॉयलर पायलट बर्नर, ओके, बॉयलर की जो हमारी पायलट बर्नर जो होती है उसकी ट्रांसफार्मर जो होती है वो हमारी स्टेप अप ट्रांसफार्मर होती है, इंसिनरेटर, इंसिनरेटर्स की जो हमारी बर्नर पायलट बर्नर में जो हमारी ट्रांसफार्मर होती है अगेन वो हमारी स्टेप अप ट्रांसफार्मर होती है, मीन्स हमारे वहां पर क्या करें वोल्टेज इलेक्ट्रिकल एनर्जी हम उसकी बूस्ट अप कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं, तो उस कंडीशंस में उस ट्रांसफार्मर में आप लोग देखोगे जो हमारी सेकेंडरी सर्किट में नंबर ऑफ टर्न्स कंपेयर टू प्राइमरी सर्किट में मोर होती है, ओके, सेकेंडरी में हमारी मोर होती है, तो ये हमारी ऑनबोर्ड एप्लीकेशन होगी आज की लेक्चर्स, याद रखो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर स्टेप अप ट्रांसफार्मर, आई होप इतनी आपको चीजें क्लियर होगी, नेक्स्ट लेक्चर्स में इसकी पूरी वर्किंग प्रिंसिपल विद मैथमेटिकल कैलकुलेशंस पर हम बात करेंगे, ओके, सो स्टे ट्यून्ड स्टे कनेक्टेड, लेट्स लर्न एंड ग्रो टुगेदर विद मारिनी टू टैप, थैंक यू।